हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम कोल्ड प्रेस पीडीएस सिरप के बारे में जानेंगे। कोल्ड प्रेस पीडीएस सिरप का उपयोग बच्चों में सर्दी, खांसी, बुखार, सिर दर्द में दी जाने वाली दवा है। अगर हम कोल्ड प्रेस पीडीएस सिरप के डोज की बात करें तो यह बच्चों में 2 से 3 वर्षों के बच्चों को 2.5 ml और 4 से 8 वर्षों को बच्चों को 5 ml और 8 से 10 वर्षों के बच्चों को 10 ml दिया जाता है। यह 60 ml की सिरप है। कोल्ड प्रेस पीडीएस सिरप में सिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg, पैरासीटामोल 250 mg और फिनाइल फिराइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg है। यह स्मार्ट लेबोरेटरी प्राइवेट कंपनी द्वारा बनाई जाती है। आप सभी का यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।